क्या है? क्या हुआ? मुझे उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है सर। मैंने आपको बोला था ना, आज मुझे प्लीज़ सर बहुत ज़्यादा सर, उसके बिना मेरी फैमिली मरी जा रही है सर। प्लीज़ सर, मुझे उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कितना दोगे? सर। बस सर और कितने हैं सर? ला दे। रुक जा। ये ले, किसी को मत बताना, यहाँ मिलता है। थैंक यू सो मच सर। आप सोच नहीं सकते हो कि आपने कितनी बड़ी हेल्प की है मेरी। इसके लिए मैं मरा जा रहा था सर। मेरी पूरी फैमिली आपको बहुत ज़्यादा दुआएं देंगी। कोई नहीं, जा आराम से जी। जी सर, थैंक यू सो मच। आराम से जाइयो। हेलो, हाँ मुस्कान। हाय बेबी, काम हो गया जी। बिल्कुल जी, वो काम हो गया जिस काम से मैं आया था। हाँ हाँ, आज हमारे लिए बहुत ही बड़ा लकी दिन है। बस मैं पहुंच रहा हूँ आपके पास। बस मैं वो लेके आपके पास जल्दी से पहुंच रहा हूँ। ओके ओके, बाय बेबी। काश लोगों ने अगर इसकी पहले इज्जत की होती तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। इतना महंगा पानी कि आज हम तरस रहे हैं इसके लिए। खूबसूरत नज़ारा है ना? नहीं, थी तो, पर हमने इसे भी बदसूरत बना दिया। हम हमेशा यही तो करते हैं, कुदरत की दी हुई हर चीज को बर्बाद करते हैं। आज मुझे बर्बाद कर तो रहे हो, पर कल अगर आंखों से बहूं तो ये मत कहना कि आंखों से पानी क्यों बह रहे हैं। एक एक बूंद की कीमत होगी, कितनी होगी ये खुद ही देखो, खुद ही देखो।